والصلاة والسلام على سيد الحبيب المصطفى وعلى آله وصحبه نجوم الهدى وقادة التقى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وقال النبي صلى الله عليه وسلم إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويضع به آخرين أو كما قال صلى الله عليه وسلم حضرات علماء کرام، عزیز طلباء، محترم بزرگوں، دوستو، نوجوان ساتھیوں، آج کی یہ نشست جامعہ محمودیہ اور اس سے ملحق مکاتب اور مدارس سے حفظ قرآن کی تکمیل کرنے والے سعادت مند طلباء کے اعزاز میں دعائیہ نشست کے عنوان سے نشست منعقد کی گئی ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی عطا کردہ بے شمار نعمتوں میں سے ایک بڑی نعمت، بلکہ کہیں سب سے بڑی نعمت جو اللہ کی طرف سے ہمیں عطا ہوئی ہے، وہ قرآن کریم۔ اللہ کی نعمتیں تو بے شمار ہیں، عمومی نعمتیں جو اللہ نے سب کو عطا کر رکھی، خصوصی نعمتیں جو اللہ نے خاص خاص افراد کو عطا کی ہیں وہ بے شمار، اگر ہم ان کو گننا چاہیں، شمار کرنا چاہیں تو ان کو گن بھی نہیں سکتے۔ قرآن نے فرمایا وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا، کہ اگر تم اللہ کی نعمتوں کو شمار کرنا چاہو تو ان کا احاطہ نہیں کر سکتے ہو۔ لیکن اللہ تبارک و تعالی نے کچھ نعمتیں بطور خاص ہمیں اور آپ کو عطا کی، دنیا کی دوسری قوموں کو وہ نعمت عطا نہیں ہوئی۔ وہ نعمتیں بہت عظیم ہیں اور اللہ تبارک و تعالی کی طرف سے ان نعمتوں کی قدر کرنے کا تقاضا بھی عظیم، نعمت جتنی عظیم ہوگی اس کی قدردانی کا تقاضا بھی اتنا ہی بڑا ہوگا۔ تو انہی نعمتوں میں نعمت اسلام ہے، نعمت ایمان ہے، نعمت قرآن ہے، اللہ کے آخری اور محبوب پیغمبر سیدنا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی ہونے کی نعمت، یہ وہ عظیم نعمتیں ہیں جن کو اللہ تبارک و تعالی نے بطور خاص اپنی کتاب میں، قرآن کریم میں ذکر کیا ہے، اور اہل ایمان سے ان نعمتوں کی قدردانی کا تقاضا کیا ہے کہ ان نعمتوں کی قدر کرو۔ تو قرآن اللہ تبارک و تعالی کی بہت عظیم نعمت، اس کی عظمت کا اندازہ صرف اسی بات سے لگایا جا سکتا ہے کہ قرآن اللہ تبارک و تعالی کا کلام، جو ذات جتنی عظیم ہوگی اس کا کلام بھی اتنا ہی عظیم ہوگا۔ اللہ تبارک و تعالی سے زیادہ عظمت، اللہ تبارک و تعالی سے زیادہ رفعت و بلندی والی کوئی ذات نہیں، تو قرآن کریم سے زیادہ عظمت والی، قرآن کریم سے زیادہ رفعت اور بلندی والی کوئی کتاب بھی نہیں ہو سکتی۔ تو قرآن کی عظمت کے لیے اللہ کا کلام ہونا ہی کافی ہے کہ اللہ کا کلام، اور پھر اس کے بعد بھی اللہ تبارک و تعالی نے قرآن کریم کے نزول کے لیے جتنے بھی چیزوں کا انتخاب کیا ہے، جتنے بھی واسطوں کا انتخاب کیا ہے، وہ سب سے افضل۔ قرآن کریم کے نزول کے لیے اللہ تبارک و تعالی نے جس نبی کا انتخاب کیا، وہ نبی افضل الانبیاء، افضل الرسل ہیں، تمام رسولوں میں سب سے افضل۔ قرآن کریم کے نزول کے لیے اللہ تبارک و تعالی نے جس فرشتے کو انتخاب کیا، وہ فرشتہ افضل الملائکہ، تمام فرشتوں میں سب سے افضل، اللہ کا سب سے مقرب فرشتہ۔ قرآن کریم کے نزول کے لیے اللہ تبارک و تعالی نے جس زبان کا انتخاب کیا، وہ زبان تمام زبانوں میں سب سے بہتر ہے، عربی زبان۔ قرآن کریم کے لیے اللہ تبارک و تعالی نے جس مہینے کا انتخاب کیا قرآن کے نزول کے لیے، وہ مہینہ سال کے تمام مہینوں میں سب سے افضل، رمضان کا مہینہ، اور اس مہینے میں بھی اللہ نے جو رات قرآن کے نزول کے لیے منتخب کی، وہ رات لیلۃ القدر ہے، جس کو قرآن نے کہا خیر من الف شہر، ہزارہا مہینوں سے وہ افضل رات۔
हज़ार महीनों में इबादत करके जो आदमी अजर व सवाब कमा सकता है उसे एक रात की इबादत में उससे ज़्यादा सवाब हासिल कर सकता है। क़ुरान करीम के नुज़ूल के लिए अल्लाह ने जिन शहरों का इंतखाब किया वो शहर दुनिया के तमाम शहरों में सबसे अफजल। क़ुरान करीम के नुज़ूल के लिए अल्लाह तबारक व तआला ने जिन जिन वास्तों का भी इंतखाब किया वो सबसे अफजल। क़ुरान करीम अता करने के लिए अल्लाह ने जिस उम्मत का इंतखाब किया वो उम्मत अफजलुल उमम और खैरुल उमम है, तमाम उम्मतों में सबसे बेहतर। तो ये सब क़ुरान की अज़मत की निशानियाँ कि अल्लाह तबारक व तआला ने क़ुरान करीम के नुज़ूल के लिए जितनी भी चीज़ों का इंतखाब किया, जितने भी वास्तों का इंतखाब किया वो सब सबसे अफजल। तो क़ुरान भी सबसे अफजल किताब हो। क़ुरान करीम में मुतअद्दद जगह पर अल्लाह तबारक व तआला ने क़ुरान की अज़मत ख़ुद बयान की। एक जगह फरमाया कि क़ुरान इतनी अज़मत वाली किताब है कि अगर हम इसको पहाड़ पर नाजिल करते तो पहाड़ भी क़ुरान की अज़मत, उसकी हैबत और उसके जलाल को बर्दाश्त न कर पाते, वो भी क़ुरान की अज़मत के सामने झुक जाते, रेज़ा रेज़ा हो जाते, चूर चूर हो जाते। लो अनज़लना हादल क़ुरान अला जबलिन, तो बहुत अज़मत वाली किताब। अल्लाह ने महज़ अपने फ़ज़ल से, अपनी मेहरबानी से हमें और आपको क़ुरान जैसी अज़ीम नेमत अता की है, तो हमें इस नेमत की क़द्र करनी चाहिए। क़ुरान बहुत खैर व बरकत वाली किताब है। अल्लाह तबारक व तआला ने इसको खैर व बरकत का सरचश्मा बनाया। क़ुरान से किसी भी तरह का ताल्लुक़ बाईस खैर व बरकत, क़ुरान के अल्फाज को पढ़ना, उसको सुनना, उसकी तालीमात को समझना, उस पर अमल करना, क़ुरान की हलाल करदा चीज़ों पर अमल करना, मना की हुई चीज़ों से रुकना, क़ुरान की किसी भी तरह की खिदमत करना, क़ुरान से किसी भी तरह वाबस्तगी रखना, ताल्लुक़ रखना, ये सब बाईस खैर व बरकत है, मूजिब अजर व सवाब। क़ुरान अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से हमें आता हुआ, हमें इस नेमत की कदर करनी। और उलमा ने लिखा कि क़ुरान नेमत, क़ुरान की कदरदानी ये है कि क़ुरान के जो हुकूक़ हैं हम उन हुकूक़ को अदा करें। अल्लाह तबारक व तआला ने हर नेमत के हक़ बताएं। अल्लाह ने अपने आखिरी और महबूब पैगंबर सैयदना हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हमें नस्बत अता की, ये नेमत अता फ़रमाई। तो मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुकूक़ बयान किए कि इन हुकूक़ को अदा करो, तब तुम इस नेमत की कदर दानी करने वाले और कामयाबी हासिल करने वाले कहलाओगे। इसी तरह क़ुरान की नेमत अल्लाह ने अता की, तो क़ुरान के हुकूक़ हैं, हम उन हुकूक़ को अदा करेंगे तब अल्लाह तबारक व ताला हमें दुनिया में भी कामयाबी, कामरानी अता फ़रमाएंगे, इज़्ज़त और सुरखरुई अता फ़रमाएंगे। और अगर नाकदरी करेंगे तो अल्लाह तबारक व ताला हमें इस दुनिया में भी जलील करेंगे और आखिरत में भी हमें सख्त तरीन आदाब का सामना करना पड़ेगा। अल्लाह तबारक व ताला ने इस किताब की खसूसियत बयान की, युज़िल्लु बिही कसीरन व यहदी बिही कसीरा। अल्लाह इस किताब के ज़रिए बहुतों को हिदायत के मनाजिल तक पहुँचाता है और बहुत से लोगों को अल्लाह गुमराह कर देता है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रमाया, इन्नल्लाह यरफ़ु बिहादल किताबी अक़वामन व यज़ऊ बिही आखरीना। अल्लाह इस किताब के ज़रिए बहुत सी कौमों को रफ़ात व बुलंदी और जो है तरक्की के ऊंचाई और मनाजिल तक पहुंचाता है, और बहुत से लोगों को इस किताब के ज़रिए पस्ती और दिल्लत के गार में ढकेल देता है। मतलब ये है कि जो इस किताब के हुकूक़ को अदा करें, नेमत क़ुरान का जो हक़ है उस हक़ को अदा करें, वो अल्लाह तबारक व ताला की तरफ से रफ़ात व बुलंदी के, कामयाबी और कामरानी के, इज़्ज़त और सुरखरुई के मुस्तहिक होंगे। और जो इस नेमत क़ुरान की नाकदरी करें, क़ुरान के हुकूक़ को अदा न करें, वो अल्लाह तबारक व ताला की तरफ से उनके लिए ज़िल्लत, पस्ती, दुनिया में भी रुसवाई है और आखिरत में भी रुसवाई। तो क़ुरान के हुकूक़ क्या, हम में से हर एक को अल्लाह तबारक व ताला ने क़ुरान की नेमत अता की, क़ुरान से किसी न किसी दर्जे में अल्लाह ने नस्बत अता की। कोई क़ुरान पढ़ रहा है, कोई पढ़ा रहा है, कोई क़ुरान करीम के अल्फाज को सुन रहा है, कोई क़ुरान करीम के अहकाम पर चल रहा, अल्लाह तबारक व ताला ने सबको नेमत दे रख। इस नेमत की कदरदानी ये है। उलमा ने बहुत से हुकूक़ लिखे हैं क़ुरान के, तीन बुनियादी हक़ हैं क़ुरान करीम के। एक ये है कि हम ईमान लाने के बाद क़ुरान करीम पर ईमान लाना, ये तो उसका बुनियादी हक़, और क़ुरान पर ईमान लाना दुनिया की दूसरी आसमानी किताबों पर ईमान लाने की तरह नहीं। हमें ईमान लाने का तो तमाम किताबों पर हुक्म है, जितनी भी अल्लाह तबारक व ताला की तरफ से आसमानी किताबें आई हैं, सहीफ़े आए हैं, उन सब पर ईमान लाना, क़ुरान पर भी ईमान लाना है। लेकिन दोनों पर ईमान लाने की नौईयत अलग।
हम तमाम आसमानी किताबों पर ईमान लाते हैं, यकीन करते हैं कि वो सब अल्लाह की तरफ से नाजिल करदा किताबें थीं, उनकी तालीमात बरहक थीं। अल्लाह तबारक व ताला ने अपने पैगंबरों के ज़रिए उन किताबों को उनकी कौमों और उनकी उम्मतों तक पहुँचाया था, ये हमारा ईमान। लेकिन अब वो किताबें काबिल अमल नहीं, वो तमाम किताबें मनसूख हो चुकी हैं, उनके अहकाम ख़त्म किए जा चुके हैं। क़ुरान करीम पर ईमान लाना कि क़ुरान अल्लाह की किताब है, अल्लाह तबारक व ताला की आखिरी किताब है, क़यामत तक आने वाले पूरी जो है इंसानियत के लिए किताब किताब हिदायत है, ये बैनुल अक़वामी किताब है, पूरी दुनिया के लिए है, क़यामत तक के आने वाले तमाम इंसानों के लिए है। और क़ुरान ही पर चलकर दुनिया में लोग जो है कामयाबी और नजात हासिल कर सकते हैं, ये हमारा ईमान होना ज़रूरी। तो ईमान लाने के बाद क़ुरान करीम के तीन बुनियादी हक़ ज़िक्र किए उलमा ने। एक ये है कि क़ुरान करीम के अल्फाज की तिलावत की जाए सही तरीक़े से, सही अदायगी के साथ, हर हर्फ जहाँ से निकलना चाहिए उस तरीक़े से क़ुरान करीम के अल्फाज की तिलावत की जाए, ये बुनियादी हक़। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो मिशन बयान किया क़ुरान में, उसमें पहले तीन यतलू अलैहिम आयाती ही, पैगंबर लोगों के सामने क़ुरान के आयात पढ़कर सुनाते हैं, उसकी तिलावत करते हैं। तो तिलावत क़ुरान करीम के अल्फाज की तिलावत, ये क़ुरान का हक़। अब हमें अपना जायज़ा लेना चाहिए कि हम क़ुरान करीम की कितनी तिलावत करते हैं, और जो करते हैं वो कितना सेहत के साथ सही मानों में जैसे तिलावत का हक़ है उस तरीके से करते हैं। अब रमज़ान का महीना आ रहा है, ये महीना ख़ास तौर पर क़ुरान का महीना है। अल्लाह तबारक व ताला ने इस महीने को कुरान से नस्बत आता कि शाहरु रमज़ान अल्लज़ी उन्ज़िला फ़ीहिल क़ुरान, इस महीने में हमें खूब कुरान करीम की तिलावत करनी। और जो लोग अल्फाज जिनके सही नहीं, उन्हें इस बात की कोशिश करनी है कि हम अल्फाज की सेहत की अदायगी के साथ सही तरीके से कुरान करीम की तिलावत करें, यह कुरान का एक हक। कुरान का दूसरा हक यह है कि हम कुरान के मानी और मफाहीम को समझें, उसके पैगाम को समझें कि हमारे रब ने, हमारे पालनहार ने, हमारे खालिको मालिक ने अपनी इस आखिरी हिदायत नामे में जो क़यामत तक के लिए अल्लाह ने पूरी इंसानियत के लिए जो हिदायत नामा भेजा है, उसमें अल्लाह तबारक व ताला ने हमें क्या पैगाम दिया है, हमसे क्या कहा है, क्या मुतालबे किए हैं, ज़िंदगी गुजारने के लिए कौन से उसूल अल्लाह ने हमारे लिए मुतय्यन किए हैं, उसके मानी को समझना, ये भी कुरान का हक। कुरान सिर्फ किताब तिलावत नहीं कि तिलावत करके बस उसको रख दिया अब उस पर कुछ, कुरान किताब हिदायत भी है, ज़िंदगी के हर मोड़ पर कुरान रहनुमाई करता है कि हमें किस तरीके से ज़िंदगी गुजारना है। मैंने कुरान की आयत पढ़ी, अल्लाह फरमाते हैं इन्ना हादल कुरान यहदी लिल्लती ही अक्वम, बेशक ये कुरान उस रास्ते की रहनुमाई करता है जो रास्ता सबसे सीधा है, सबसे मोतदिल है। वयुबशिरुल मोमिनीन, और अहले ईमान को इस बात की खुशखबरी सुनाता है कि उनके लिए बहुत बड़ा अजर है अल्लाह तबारक व ताला के यहाँ। तो कुरान का दूसरा हक ये हुआ कि हम कुरान करीम के मानी मतालिब, उसके मफाहीम को समझें, उसके असरार और हिकम तक पहुँचें। अल्लाह ने, रब ने, पालनहार ने इस अपने आखिरी हिदायत नामे में हमसे जो तकाज़े किए हैं, जो मुतालबे किए हैं, हम उन तकाज़ों को, उन मुतालबात को, उन पैगामात को समझें। और तीसरा कुरान करीम का हक है, जो बुनियादी हक ये है कि हम कुरान के अहकाम पर अमल करें। अल्लाह तबारक व ताला ने कुरान करीम में हमें ज़िंदगी गुजारने के लिए जो अहकाम दिए हैं, हलाल और हराम के, जायज़ और नाजायज़ के, ज़िंदगी के मुख्तलिफ शोबों से मुतालिक जो अहकाम हैं, उन अहकाम पर चलें, उसके मुताबिक ज़िंदगी गुजारें। जब हम ये तीनों हुकूक अदा करेंगे कुरान करीम के, तब हम इस नेमत की कदरदानी करने वाले कहलाएंगे। फिर अल्लाह तबारक व ताला इस किताब के ज़रिए हमें रफ़ात और बुलंदी के मनाजिल तक पहुंचाएगा। और अगर हमने कुरान करीम के अल्फाज की तिलावत नहीं की, कुरान के मानी और मतालिब को, उसके पैगामात को समझा नहीं, कुरान करीम के अहकाम पर अमल नहीं किया, तो फिर अल्लाह तबारक व ताला इस किताब के ज़रिए हमें ज़िल्लत और पस्ती तक पहुँचा देगा। तो हमें कुरान के इन बुनियादी नेमत की कदरदानी करनी। अल्लाह के यहाँ ज़ाबता है कि अगर नेमत की कदर करोगे तो अल्लाह तबारक व ताला मज़ीद नेमतें अता करेगा, नेमतों में इजाफ़ा फरमाएगा, और अगर नाकदरी करोगे तो अल्लाह की गिरफ्त बहुत सख्त। अल्लाह ने अपनी बेशुमार नेमतों को जिक्र करने के बाद ये ज़ाबता बताया, लइन शकरतुम लाज़ीदन्नकुम वलइन कफरतुम इन अज़ाबी लशदीद। तो हमारे ये तलबा जिन्होंने कुरान की तकमील की है, अल्लाह ने इन्हें ये सआदत नसीब फरमाई है इस नेमत की कदर करें। और तमाम लोग सब को, हम पूरी उम्मत को अल्लाह तबारक व ताला ने इस आखिरी किताब का हामिल बनाया है, हम सब इस नेमत की कदर करें।
और नेमत की कदर है कि हम सच्चे दिल से इस पर ईमान लाएं, इसको किताब हिदायत समझें, किताब नजात समझें, दुनिया और आखिरत में हर तरह की कामयाबी और कामयाबी की ज़मानत समझें, और उसके साथ साथ इसके अल्फाज की तिलावत करें, इसके मानी मफाहीम और मतालिब को समझें, अल्लाह के पैगामात को समझें और कुरानी अहकामात पर अमल करने की कोशिश करें ज़िंदगी के हर मोड़ पर। ये इस नेमत की कदरदानी, और अगर इसके ख़िलाफ़ किया गया तो फिर नाकदरी है। नाकदरी की सज़ा अल्लाह तबारक व ताला के यहाँ बहुत सख्त होती। अल्लाह ने ज़ाब्ता बयान किया, लइन शकरतुम लाज़ीदन्नकुम, तमाम नेमतें जो हमने तुम्हें उमूमी खुसूसी जो नेमतें अता की हैं, अगर तुम इन नेमतों पर अल्लाह का शुक्र अदा करोगे, शुक्र के माने आते हैं कदर करने के, अगर तुम इन नेमतों की कदर करोगे, और कदर ये है कि इनाम देने वाले ने, नेमतों के अता करने वाले ने इन नेमतों के ताल्लुक से जो हुकूक हमें बताए हैं कि इन नेमतों का हक़ क्या है, उन हुकूक को अदा करोगे, अल्लाह फरमाते हैं लाज़ीदन्नकुम, तो हम तुम्हें मज़ीद नेमतें अता करेंगे, तुम्हें और नवाजेंगे, दुनिया और आखिरत की तमाम नेमतों से तुम्हें सरफराज करेंगे। व इन कफ़र तुम, और अगर नाकदरी करोगे, इन ना अदाबी लशदीद, तो बेशक मेरी गिरफ्त, मेरा अदाब बहुत सख्त है, अल्लाह फरमाते हैं। तो हम कहीं इस नेमत कुरान की नाकदरी करने के मुर्तकिब न बन जाएं, वरना फिर यही किताब हिदायत जिसके ज़रिए अल्लाह कौमों को रफ़ातो बुलंदी तक पहुँचाता है, इसी के ज़रिए फिर पस्ती और ज़िल्लत के गार में भी ढकेल देता है। कितने लोग हैं जिन्होंने कुरान को हासिल किया, उसकी नाकदरी की, तो अल्लाह तबारक व ताला ने दुनिया में उन्हें रुसवा कर दिया। और कितने ऐसे सआदतमंद हैं जिन्होंने कुरान की कदर की, कुरान को पढ़ा पढ़ाया सीखा सिखाया, कुरान करीम के पैगामात को लेकर दुनिया के जो है मुख्तलिफ गोशों तक पहुँचे, ख़ुद भी कुरान पर अमल किया, दूसरों को भी कुरान के बयान करदा वाज़ह रास्तों और उसूलों की तरफ दूसरों की भी रहनुमाई की। अल्लाह ने उनको इज़्ज़त अता की, बुलंदी अता की, लोगों के दिलों में अल्लाह ने उनकी कदर पैदा कर दी, लोग उनका इज़्ज़त व एहतराम करने लगे। तो ये किताब, इसकी बड़ी तासीर वाली किताब, बड़ी इनकलाबी किताब। आप तारीख़ का मुताला करें, जितना भी दुनिया में ये सब कुछ इनकलाब नज़र आ रहा है, तब्दीलियाँ नज़र आ रही, ये सब इसी किताब की जो है, इसी किताब का करिश्मा। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसी किताब की दावत दी, सहाबे किराम ने इसी किताब पर अमल करके इज़्ज़त और रफ़ातो बुलंदी के मकाम को पहुँचा। औलिया अल्लाह, बुजुर्गान दीन, आइम्मे इज़ाम, जितने भी बड़े बड़े लोग गुजरे हैं, वो सब इसी किताब से वाबस्ता होकर के इसी के वाज़ उसूलों को और हिदायात को अपनी ज़िंदगी के लिए मशाल राह बना करके अल्लाह उन्होंने तरक्की के मनाजिल तय किए और क़यामत तक तय करते रहेंगे। और जिन्होंने इस किताब से एराज किया, रूगर्दानी की, चाहे उसके अल्फाज से, चाहे उसके मानी और मतालिब से, चाहे उसके अहकामात से, जिन्होंने भी मुंह फेरा, अल्लाह ने उनको जलील और रुसवा कर दिया। वो चाहे जितना मालो दौलत के अंबार और ख़जाने हैं उनके पास, लेकिन इज्जत उनको नहीं मिली है, रफ़ात और बुलंदी उनको नहीं मिली। तो ये किताब ऐसी पुरतासीर किताब है जो इससे किसी भी मरहले में किसी भी तरह की वाबस्तगी अख्तियार कर लेता है, अल्लाह तबारक व ताला उसको इज्जत और बुलंदी तक पहुंचाते हैं। और जो इससे कट जाता है, दुनिया में भी रुसवा होता है और आखिरत में भी। कल मैदान महशर में अल्लाह की अदालत जब लगी होगी, सबके फैसले हो रहे होंगे, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शिकायत करेंगे, है ना, आप शाफे महशर हैं और आपकी शफात हर मुसलमान गुनहगार का आखिरी सहारा है, लेकिन कुरान में है कि कल मैदान महशर में अल्लाह की अदालत में अल्लाह के आखिरी पैगंबर सैयदना हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी इस कौम की, जिन्होंने कुरान को छोड़ दिया, कुरान से मुंह मोड़ लिया, शिकायत करेंगे। वक़ाल रसूल या रब्बी इन कौम इत्तखज़ु हादल कुरान महजूरा, पैगंबर कहेंगे कि ए परवरदिगार, बेशक मेरी इस कौम ने जिन्होंने मेरा नाम लिया, मेरे नारे लगाए, लेकिन इस कुरान को उन्होंने पसे पुश डाल दिया, छोड़ दिया। तो जब वो रसूल जिनकी शफाअत हमारे लिए आखिरी सहारा, हम गुनहगारों के लिए, वो अगर अल्लाह से शिकायत करने लगेंगे हमारी, और अल्लाह तबारक व ताला की अदालत में हमारे ख़िलाफ़ खड़े हो जाएंगे और ये कहेंगे कि अल्लाह के रसूल, ये नाम के हमारी उम्मत कहलाने वाले हैं, इन्होंने तो कुरान को पसे पुश डाल रखा था, फिर वहाँ कौन हमारी पैरवी करने वाला होगा, किसकी किसकी शफाअत पर फिर हमें कामयाबी मिल सकती। इसलिए कुरान से, कुरान की जो ये अज़ीम नेमत अल्लाह की तरफ से आता हुई, ये बेहद अज़ीम नेमत है, इसकी अज़मतों की को तसव्वुर भी नहीं कर सकते। इस अज़ीम नेमत की हम कदर करें, कुरान करीम से हर मरहले में अपने आप को वाबस्ता करें, कुरान करीम के अल्फाज की तिलावत की फिक्र करें। हर बच्चा, बूढ़ा, अधेड़, जवान, मर्द, औरत, सब इस बात की कोशिश करें कि हम कुरान करीम के अल्फाज की सही तिलावत करें। यानी कितने बड़े खैर से हम महरूम हैं, अल्लाह एक एक हर्फ पर दस दस नेकियां अता कर रहा है।
अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मिसाल दे के समझाया भी कि अलिफ लाम मीम एक हर्फ नहीं, अलिफ अलग हर्फ है, लाम अलग हर्फ है, मीम अलग हर्फ है। अलिफ लाम मीम कहने पर आम दिनों में 30-30 नेकियाँ, और रमज़ान के महीने में तो नेमतों की नेकियों की कीमत बहुत बढ़ा दी जाती है, कम से कम 70 गुना कीमत बढ़ा दी जाती है। तो एक एक हर्फ पर कितनी नेकियाँ मिलेंगी, इतने बड़े खैर से हम महरूम हैं, कुरान के अल्फाज की तिलावत नहीं कर सकते। एक बड़ा तबका उम्मत का वो जो कुरान पढ़ ही नहीं पाता, बहुत से लोग जो पढ़ते हैं वो सेहत के साथ नहीं पढ़ते, जिस तरीके से बचपन में दादी अम्मा या नानी अम्मा ने पढ़ा दिया उसी तरह पढ़ रहे हैं, हरूफ का फ़र्क नहीं, किस तरीके से अदायगी होगी। और बहुत से लोग सही तिलावत से वाकिफ़ हैं लेकिन उन्हें तौफीक नहीं मिलती, पूरे पूरे साल गुजर जाते हैं कुरान करीम की तिलावत नहीं करते। तो नाकदरी है इस नेमत की, अल्फाज की तिलावत करेंगे और कुरान के मानी और मफाहिम को और अपने रब और अपने पालनहार के इस आखिरी किताब हिदायत में उसके जो पैगामात हैं उसको समझने की कोशिश करें। कुरान का अर्थ है ना, हमें पता ही नहीं कि अल्लाह ने हमसे क्या कहा है कुरान करीम में, तो हम किस तरीके से कुरान करीम को अपने लिए मशाल राह बना सकते हैं। इसी तरह कुरान ने जो अहकामात हमें दिए हैं जायज़ और नाजायज़ के, हलाल और हराम के, उन तमाम अहकामात पर हमें अमल करना। और दूसरा, कुरान अल्लाह तबारक व ताला ने अपने आखिरी और महबूब पैगंबर सैयदना हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शक्ल में नाजिल किया है ना। एक कुरान अल्लाह ने किताब की शक्ल में नाजिल किया, हरूफ और नकूश की शक्ल में जो मुजल्लद मिलता है हमें जिसमें हरूफ लिखे हुए हैं, और दूसरा कुरान अल्लाह ने नाजिल किया है अपने आखिरी और महबूब पैगंबर सैयदना हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शक्ल में। आप सरापा कुरान हैं, आपके अखलाक व किरदार कुरान हैं, आपके रफ्तार व गुफ्तार कुरान हैं, आपका उठना बैठना चलना फिरना खाना पीना ये सब कुरान। अम्मी जान हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा से किसी ने पूछा कि नबी के अखलाक क्या थे, तो फरमाया काना खुलुकुहु अल-कुरान, आपके अखलाक कुरान थे। तो दो कुरान अल्लाह की तरफ से हमें गोहे के दिए गए, एक कुरान किताब की शक्ल में हरूफ व नकूश की शक्ल में जो हमारे घरों में महफूज है, और एक कुरान अल्लाह ने अपने आखिरी और महबूब पैगंबर सैयदना हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शक्ल में जो सरापा कुरान है। उनकी ज़िंदगी का एक एक अमल कुरान की तशरीह, उनकी ज़बान से निकली हुई एक एक बात कुरान करीम की वजाहत है, उस नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शक्ल में जो कुरान हमें नाजिल अता किया गया उस कुरान की भी हमें कदर करनी। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शक्ल में जो नेमत अल्लाह की तरफ से हमें मिली हमें उसकी भी कदर करनी। तो दोनों कुरान की, एक कुरान जो अल्फाज की शक्ल में और एक जो कुरान मुजस्सम है सरापा कुरान है, इन दोनों नेमतों की कदर करनी। और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पूरी ज़िंदगी कुरान करीम की तशरीह, कुरान करीम की तफसीर, कुरान करीम में जो उसूल बताए, जो इजमाली जो है अहकाम ज़िक्र किए, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी उन्हीं उसूलों की तशरीह, उन्हीं इजमाली उसूलों की तफसीलात हैं। इसलिए हमें कुरान की भी कदर करनी और अल्लाह के आखिरी पैगम्बर सैयदना हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शक्ल में जो हमें नेमत मिली है इस नेमत की भी कदर करनी। ये दोनों खैर के सरचश्मे हैं। अल्लाह ने फरमाया, अल्लाह के रसूल ने इस दुनिया से जाते हुए फरमाया कि मैं ये दो सरचश्मे तुम्हारे दरमियान छोड़ करके जा रहा हूँ, एक अल्लाह की किताब और दूसरे रसूलुल्लाह की सुन्नत। इसको जब तक मजबूती से पकड़े रहोगे तुम कभी गुमराह नहीं हो सकते। दुनिया की कोई भी जो है गुमराही की जितनी भी साजिशें हैं, कोई भी साजिश तुम्हें अपने शिकार नहीं कर सकती है जब तक तुम कुरान और सुन्नत को मजबूती से थामे रहोगे। कुरान भी वही है, सुन्नत भी, कुरान अल्फाज हैं, सुन्नत उसी कुरान अल्फाज की तशरीह अमली तफसीर है। तो हमें कुरान और सुन्नत को मजबूती से थामे रहना है, इन नेमतों की कदर करनी है। अल्लाह तबारक व ताला अगर हम कदर करेंगे अल्लाह हमें मजीद नेमतों से नवाजेंगे, दुनिया में भी हम तरक्यात के मनाजिल तय करेंगे, कामयाबी और कामरानी हमारा कदम चूमेगी, और आखिरत में भी हम सुरखरू होंगे अपने मालिक और खालिक के सामने अल्लाह के दरबार में। अल्लाह तबारक व ताला हम सबको कहने सुनने से ज़्यादा अमल की तौफीक मरहमत फरमाए। अल्लाह कुरान की इस अजीम नेमत की हमें कदर करने की तौफीक मरहमत फरमाए। कुरान करीम के अल्फाज की तिलावत, उसके मानी और मफाहीम को समझने और उसके अहकाम पर चलने की मरते दम तक अल्लाह हमें तौफीक अता फरमाए। वा आखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाह।